जगत न्यूज़ 24 में आपका स्वागत है। एडीबी कश्मीर अनंतनाग, एसडीएम डोरू काजीकुंड, पीडीडी एई नगर पालिका विभाग, पीएचई आरएनबी के साथ यात्री निवास काजीकुंड और मीर बाजार का दौरा किया। बिजली स्नानघर सभी कार्य शीघ्रता से पूरे किए जाएं। आदेश, काजीकुंड सभी कार्यों का शीघ्र विकास हो। जगत न्यूज़ 24 जम्मू कश्मीर से राजा सफी की खास रिपोर्ट। Getting complete. Light. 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 Light.